तो नमस्कार, मेरे YouTube चैनल राजू गुप्ता ऑल इन वन में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं सर्दी, खांसी, जुखाम और जो भी सर्दी की वजह से उपद्रव होता है, बहुत ज़्यादा सर्दी लग जाती है, जो बहुत सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती हैं और उनसे बहुत ज़्यादा समस्या प्रॉब्लम पैदा होती है हमें। तो उन 2-3 नुस्खे आपको एक ही वीडियो में आज बताऊंगा कि कैसे आप अपनी सर्दी को कंट्रोल कर सकते हैं। और जो सर्दी, जुखाम, कफ बहुत सारा जमा हो जाता है, बहुत सा समस्याएं आ रही हैं, बंद नाक, गला बंद हो जाता है, तो उनके जो भी प्रॉब्लम आती है उनको कैसे आप घर पे आसानी से सही कर सकते हैं कुछ घरेलू नुस्खों से, और कुछ एक आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट भी मैं आपको एक बताऊंगा। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो दोस्तों, आपको ये ड्रिंक एक तैयार करना है। ये ड्रिंक मैंने अभी तैयार की है। तो इसके तैयार करने के लिए क्या करना है, आपको क्या क्या किन किन चीज़ों की आपको आवश्यकता पड़ेगी। तो यहाँ आप देख लीजिए, मैंने यहाँ पर एक अदरक का टुकड़ा लिया हुआ है। ये अदरक का इतना टुकड़ा लिया हुआ है। और यहाँ पर करीब 4 लौंग हैं। लौंग यहाँ पर मैंने 4 ली हुई है। और एक करीब आपको काली मिर्च, यहाँ से 5 या 6 दाने आपको काली मिर्च लेना है, और एक छोटा चम्मच आपको जीरा लेना है। तो अब इसको बनाना कैसे है, तो दोस्तों जैसे ये मैंने ड्रिंक तैयार कर लिया है यहाँ पर। तो जो इतना ड्रिंक है ये, तो इसका आपको डबल मात्रा में दुगना पानी लेना है। मतलब इतना दुगना पानी लेना है इसका, 2 गिलास से थोड़ा सा कम। तो दोस्तों, पहले तो उस पानी को आप किसी बर्तन में डाल दीजिए, और डाल के आप उसमें 1 छोटा चम्मच जीरा डाल दीजिए। 1 छोटा चम्मच जीरा, और ये जो काली मिर्च है इनको हल्का सा पीस लीजिए और काली मिर्च उसमें डाल दीजिए। और साथ में लौंग आप इसमें ऐसे ही खड़ी लौंग डाल दीजिए उसी पानी में। और उसके साथ साथ दोस्तों, यहाँ पर अदरक को आपको कद्दूकस कर लेना है, या तो ऐसे कूट लेना है बारीक। तो अदरक को वो भी उसमें डाल दीजिए और उसको अच्छे से उबालते रहिए। जब ये करीब आधा बचे, मतलब जब इतना बचे, 2 गिलास पानी जब इतना बचे, करीब थोड़ा 1 गिलास से थोड़ा कम है, तो दोस्तों उसके बाद आपको इसको अच्छे से छान लेना है छन्नी से। और छान के दोस्तों क्या करना है, आपको उसी गुनगुने पानी में 1 चम्मच शहद, यहाँ पर मैंने शहद लिया हुआ है, तो 1 चम्मच आपको शहद ऐड कर लेना है गुनगुने पानी में। और उसके साथ अगर आपको मिल जाए तो आप 8-10 तुलसी की पत्तियां ऐड कर लेंगे तो और भी बेहतर रहेगा। लेकिन तुलसी की पत्तियां इस मौसम में थोड़ा मुरझा सी जाती हैं, तो मैं इस वीडियो में नहीं दिखा पा रहा हूं। लेकिन अगर आप तुलसी की पत्तियां ऐड कर लेंगे तो आपको और ज़्यादा फायदा होगा। दोस्तों, उसी गुनगुने पानी में जैसे मैंने बताया, जब ये काढ़ा तैयार हो जाए तो उसमें गुनगुने में आपको 1 चम्मच ये शहद ऐड करके आपको आराम से चाय की तरीके धीरे धीरे पी लेना है। आप इसको दिन में 2 बार कर सकते हैं। आप कहेंगे कि बेहतरीन फार्मूला है, बहुत ही अच्छा फार्मूला है ये, बहुत ही अच्छा उपाय, बहुत ही बेहतरीन ड्रिंक है। सर्दी, खांसी, जुखाम, जो कफ सूख जाता है और सीने में, गले में दर्द होने लगता है, खांसी आती है तो यहाँ पसलियों में दर्द होने लगता है, जो जमा हो जाता है, उसमें आपको बहुत ही जल्दी आराम मिल जाएगा। आप 2 खुराक लेंगे, आपको उसी से बहुत ही ज़्यादा फायदा हो जाएगा। तो दोस्तों, इतना आप कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों, एक आसान तरीका मैं और बता दे रहा हूँ आपको ये रात में करना है सोने से पहले। तो दोस्तों, आपको यहाँ पर देख लीजिए, मैंने यहाँ पर थोड़ा गुड़ लिया हुआ है, जो ये थोड़ा सा 2 डली गुड़ है नॉर्मली, और यहाँ 4-5 कलियाँ आपको लहसुन की लेनी है। तो ये लहसुन की कलियों को आपको हल्का सा भून लेना है। आप तवे में भून सकते हैं या ऐसे आग में हल्का सा भून लेना है। और ये गुड़, तो इनको क्या करना है, आपको रात को सोने से पहले दोनों को साथ में खा लेना है। उसके बाद आपको सो जाना है। इससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। सर्दी और कफ, जुखाम, खांसी जो भी जमा है, आपके बलगम बहुत सारा जमा हो गया है, उसमें बहुत ही फायदेमंद होता है भुने हुए लहसुन और ये गुड़। और दोस्तों, एक तीसरा उपाय मैं बताने वाला हूँ। आपको एक मेडिसिन की ज़रूरत पड़ेगी। उसमें एक सिरप आती है जो सर्दी, नज़ला, जुखाम, खांसी के लिए बहुत ही बेहतरीन है। तो दोस्तों, मैं उसके बारे में बता दूँ, ये सिरप है जोशीना। जी हाँ दोस्तों, ये हमदर्द कंपनी की जोशीना सिरप है।
और अगर इसका आप पूरा वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पे जाएंगे तो वहाँ आपको वीडियो मिल जाएगा, आप देख पाएंगे पूरा वीडियो। इसके बारे में मैंने एक वीडियो अलग से बनाया है, उसमें पूरी जानकारी मैंने दी है। तो दोस्तों ये जोशीना सिरप आपको लेना है मार्केट से। ये जहाँ तक कीमत की बात करते हैं तो यहाँ पर प्राइस 70 रुपये पड़ा है, लेकिन 60 रुपये 60 के दे देंगे। तो दोस्तों इसको कैसे पीना है उसका तरीका है, आपको गुनगुना पानी लेना है। आपको जितना चाय आप पीते हैं लगभग तो उतना पानी आपको लेना है। यहाँ से नीचे से मैंने थोड़ा सा ज़्यादा लिया है, तो आपको थोड़ा लेना है। जितनी आप चाय एक नॉर्मल चाय पीते हैं तो उतना आपको पानी लेना है। गर्म कर लेना है पानी को अच्छे से गर्म कर लेना है पानी। उसमें आपको ये 2 चम्मच आपको ऐड कर लेनी है ये सिरप। उसी गर्म पानी में ऐड करके अच्छे से मिक्स करके आपको चाय के तरीके धीरे धीरे सुबह शाम आपको पीना है। इससे आपको बहुत ही जल्दी फ़ायदा मिलेगा। यहाँ पर देखो लिखा भी हुआ है सब कुछ, किन किन चीज़ों में यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये मतलब गले की खराश और कफ और छींके आना, इसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और यहाँ पर इसमें जो बहुत सारी हर्ब्स मिली हुई, मुलेठी और ये तुलसी के पत्ते, यहाँ पर लिखा हुआ है मुलेठी, उनाब, आमलटस, तुलसी, तो बहुत ही बेहतरीन सिरप है ये। तो आप इनका यूज करिए, आपको आराम मिलेगा। आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप तीनों को कर सकते हैं। ये जोशीना सिरप सुबह शाम आप लीजिए गर्म पानी के साथ, और खाना खाने के बाद आप दोपहर में आप एक बार वो वाला जो मैंने पहले बताया वो ड्रिंक आप इस्तेमाल करिए। और रात को सोने के पहले आपको ये खा लेना है, भुने हुए लहसुन और गुड़। इससे दोस्तों आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिल जाएगा और आप अपने शरीर को ढक के पूरी तरीके से बाहर निकलिए, क्योंकि सर्दी का मौसम है, बहुत ज़्यादा सर्दी हो रही है, तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। आप जूते पहनिए और अपने कान है, चेहरा अच्छे से ढक कर निकलिए ताकि आपको सर्दी ना लगे, आपको बहुत जल्दी आराम मिल जाए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको बहुत सारी जानकारी मिल गई होगी और ये वीडियो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो नीचे रेड कलर में आपको सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा, उसे प्रेस कर दीजिए। सामने घंटी का निशान है, उसे प्रेस करके ऑल में प्रेस कर दीजिए, ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊँ उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।